अम्बाला सिटी स्टेशन पर आपका हार्दिक स्वागत है। रत्नेश जी भाई साहब, भाई जी हाथ हटाइए एक बार के बारे में। यात्री सेवा समिति जिसका मैं स्वयं चेयरमैन रमेश चंद्र, मेरे साथ में दो सम्मानित सदस्य भी हैं, पूजा विद्वानी जी हैं, दूसरा अयो मनोहर जी हैं और DDRM महोदय, उनकी समस्त टीम अधिकारीगण। यात्री सेवा समिति का 17 जून 68 डिवीज़न और 7,500 से 8,000 स्टेशन यात्री सुखद आनंद लेते हुए बेहतरीन तरीके May I have your attention please? 6, 4, 5, गंतव्य स्थान पर 1, पहुँचे। 7, ये अम्बाला कैंट नंदन डैम चाहे सुरक्षा की दृष्टि से हो, स्वच्छता की दृष्टि से हो, चाहे संरक्षिता की दृष्टि से बहुत बड़ा मेक इन इंडिया का जो सपना है माननीय मोदी जी का, आप देख रहे होंगे कि रेलगाड़ियों में गतवान ही नहीं, एक बहुत बड़ा सुधार के रूप में देखने को मिला है। स्टेशन वगैरह का, ट्रेन वगैरह का नई गति के साथ नए नए कोचेस फैक्ट्री बहुत ही स्पीड से खुली हैं और 1 लाख करोड़ जो कोष जो है सुरक्षा की दृष्टि से सर्जन किया गया रेल मंत्रालय द्वारा, उसमें 16,000 करोड़ खर्च भी किया जा चुका है। और अभी आप जो कर्मचारियों का भी, चाहे RPF हो, इस सब का भी जो है बड़ी गति से भी भर्ती होने जा रही हैं और उसका उद्देश्य यही है कि जो देशाटन का सबसे बड़ा माध्यम रेल है और राष्ट्र के विकास का पहिया भी रेल का इंजन है, तो ये विकास की धरोहर, विकास की धारा गतिमान तरीके से बहे और रेल यात्रा भी गति भी बढ़िया हो और गति के साथ साथ स्वच्छता, संरक्षता भी, सुरक्षा भी प्रमुखता रहे। तो उसको हमारी टीम, कल हमने यमुनानगर का निरीक्षण किया था और आज आगरा यहाँ अम्बाला कैंट और अम्बाला सिटी का जो निरीक्षण किया है। कुछ चीज़ें मौके पर जाकर के यात्रियों का आपका प्रतीक्षालय वगैरह हो और सुरक्षा का जो इश्यूज़ हों, ये सब चीज़ें, कैंटीन वगैरह हो, वहाँ भी प्रॉपर चीज़ें उचित दामों पर मिले और बेहतरीन तरीके से मिले। तो इस सारी चीज़ों को हमने ज़मीनी हकीकत को देखने का प्रयास करने का सोच है और यात्रियों से भी हम जगह जगह जाकर के पूछते हैं कि आपको कैसा लग रहा है, यहाँ क्या किसी की शिकायत तो नहीं है, या आपको स्वच्छता या कोई ऐसी चीज़ की कोई जानकारी आपको दीजिएगा। हम ये भी पूछ रहे हैं कि जैसे अम्बाला कैंट पर लगभग 300-350 ट्रेन का प्रतिदिन का रेशियो है और ये दूसरी कैटेगरी में है, वो A1 कैटेगरी में है, लेकिन फिर भी जो ट्रेनों का रुकना और वो जो है एक रेवेन्यू के सिस्टम से होता है, और लेकिन उसमें हम सुझाव भी लेते हैं और सुझाव लेने कल हमारी बोर्ड की बैठक भी है। उस बोर्ड की बैठक में भी यात्रियों से संबंधित उनका क्या क्या और अच्छा रहे, ऐसा योजना बनाते हैं। अधिकारी लोग साथ में रहते हैं, कुछ चीज़ों का निस्तारण एट ए टाइम होता है और कुछ चीज़ों का जो यहाँ से डिवीज़न के दायरे से अलग होता है, उसे बोर्ड की बैठक में रख करके अग्रसरित करके निस्तारण कराने का प्रयास करते हैं। जी, एक तो यात्रियों ने भी जानकारी दी, स्वच्छता के मामले में भी दी और कई चीज़ें अभी अम्बाला कैंट पर एक टॉयलेट बाथ डीलक्स जो है और एक जैसे आपका जैसे फ़्लाइट वगैरह, एयरपोर्ट वगैरह का देखने को मिलता है, नई लुक है और नए सिस्टम से जो है, चूँकि सरकार का और रेल मंत्रालय का सोच है कि यात्री भी अट्रैक्ट हो, यात्रा करने में भी उसे बहुत अच्छा लगे, ऐसा वहाँ देखने को मिला। और यहाँ भी हम लोग एक चीज़ अपील आपके चैनल के माध्यम से करना चाहेंगे। हम लोग हमेशा दूसरों के महलों पर पत्थर मारते हैं, लेकिन खुद के महल भी शीशे के होते हैं, उनको भी जानना चाहिए। यात्रियों से मेरी अपील है, यात्रियों, ये सुखद आनंद जब भी मिलेगा जब देश का प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी झाड़ू लेकर के स्वच्छ मिशन, स्वच्छ भारत अभियान चलाया है। उसका उद्देश्य यह है कि जागरूक जनता, श्रेष्ठ जनता, हमारा भारतवर्ष एक श्रेष्ठ भारत बने, लेकिन स्वच्छता का दायरा दोनों तरफ है। कृपया पानी पीने वाली जगह पर थूकने का काम न करिएगा और जो कूड़ा वगैरह है वो रेल पटरियों पर ढा करके न डाल करके, डस्टबिन है जिसे हम गंभीरता से हर जगह बात कर रहे हैं। एक और भी निवेदन है, अपील है, कई जगह रेल प्लेटफार्मों पर यात्री ट्रेस पास करके, जबकि वो अवैध है, जुर्म है, लेकिन जुर्म तो लिया और दिया जा सकता है, जुर्माना भी भुगता जा सकता है, लेकिन जो दुर्घटना घटती है वो उसका परिवार
कितना आघातमयी उसमें डूब जाता है, वो बड़ा मुश्किल होता है। तो मेरी अपील है मेरे प्यारे भाइयों, यात्रा रेल यात्रा करिएगा, देशाटन करिएगा, लेकिन रेल पटरियों को फलांगने का काम मत करिएगा। दुर्घटना घटी वो जीवन की लीला भी आपकी हट जाएगी। इसलिए एक बढ़िया यात्रा, सुखद आनंद, नई सरकार, नई सोच और मोदी जी की सोच हम सबका श्रेष्ठ भारत बने, विश्व गुरु भारत बने। और इसीलिए यहाँ भी सब अधिकारियों का व्यवहार भी बड़ा सामंजस्य से मिला है, जनता ने भी अच्छा महसूस किया है। धन्यवाद।